सिराहाको विष्णुपुर गाउँपालिकाका अधिकांश मानिसहरू परम्परागत कृषिमा आश्रित छन्। विष्णुपुर, राजपुर, थल्लहा, कटहा र लक्ष्मीपुर जस्ता गाउँहरूमा मुसहर, पासवान, चमार, खतवे, डोम जस्ता मधेसी दलित समुदायका परिवारहरू पुस्तौंदेखि श्रम गर्दै आएका छन्। तर त्यो श्रमले न त सम्मान दिलाएको छ न त अवसर नै। करिब 4566 घरधुरी मध्ये 290 घरहरू अझै फुसको छानामुनि छन्। 288 घरमा शौचालय छैन र आर्थिक रूपमा सक्रिय हुनुपर्ने उमेर समूहका करिब 38.7% मानिसहरू बेरोजगार छन्। 15 देखि 19 वर्षका किशोरीहरूको विवाह र मातृत्वको अवस्था गम्भीर छ। साक्षरता दर 65.1% देखिए पनि महिलाहरूको साक्षरतामा खाडल अझै निकै गहिरो छ। खास गरी दलित समुदायमा यो आँकडा एकदमै कम छ। यहाँको माटो उब्जाउ छ तर जमिन अझै बाँझो लाग्छ र त विष्णुपुरको आवाज अझै सुन्न र सुनिन बाँकी छ। विष्णुपुर गाउँपालिका वडा नम्बर 5 को यस गाउँमा करिब 150 हाराहारी पासवान समुदायको बसोबास रहेको छ। साथमै 30 देखि 40 घर मुसहर समुदाय पनि बसोबास गर्छन्। यहाँ यी पिछडिएका समुदायको जीवनमा जरा गाडेको गरिबी, दाइजोको बोझ र शिक्षाको अभाव बारे बुझ्न हामीले सामूहिक संवाद गरेका छौं। यहाँ सबैलाई नमस्कार। नमस्कार। तपाईँ सबैलाई कार्यक्रम आवाजमा हार्दिक स्वागत गर्दछु। यो चाहिँ विष्णुपुर गाउँपालिका वार्ड नम्बर 5 जसमध्येको यो एउटा टोल हो। यहाँ चाहिँ तपाईँको पासवानको पनि बसोबास रहेको छ। 150 घर जति पासवान समुदायको पनि बसोबास रहेको छ र सदा समुदायको पनि 30-40 घर जतिको बसोबास रहेको छ यो वार्ड नम्बर 5 मा विष्णुपुर गाउँपालिका सिराहा। म सुरुमा उहाँसँग म संवाद गर्न चाहे, त्यसपछि तपाईँ सबैसँग पालै पालो संवाद गर्छु। तपाईँहरू पालै पालो गरेर आफ्नो समस्या राख्नु होला। आफ्नो समस्या के छ पालै पालो गरेर प्रष्ट रूपमा राख्नु होला। नमस्ते। नमस्ते। नाम के छ अपन? महेन्द्र सदा। महेन्द्र सदा। जैसे कि ई विष्णुपुर गाउँपालिका सिराहा वार्ड नम्बर 5 छै। एमे अहाँके 30-40 घर सदा समुदाय छै। 30-40 घर सदा समुदाय छै। अहाँ से एलंग के स्थानीय सरकार के भी जिता के पठैले छी। वार्ड अध्यक्ष, मेयर के, संघ सांसद, प्रदेश सांसद के जिता के पठैले छी। 3 वर्ष हो चुकल छै। जी सर। ई ठाउँ के समस्या की छै? इस जे समस्या छै उ समस्या के ल क समाधान करे के लागि एलंग के सरकार वाला निकाय पहल करे छै कि नहीं करे छै? एलंग के सर्वप्रथम समस्या की छै ई ठाउँ का? नहीं करे छै सर, नहीं करे। समस्या की छै एलंग के? समस्या ए जगह बहुत छै। जैसे एना भेलै दलित में छै, बाल बच्चा के पढ़ाई सही से नहीं भ रहल है। जे जीत के जाए है तकर बेटा बेटी कोई अमेरिका पढ़े छै, कोई कतऽ पढ़े छै, सब अपना अपना में इसी में सोते छै, सब चीज करे छै। ए दलित के घूर के नहीं तके। समय अबे है तो बहुत कुछ कहे छै, एना कऽ देबै ओना कऽ देबै, दलित के हेल्प करबै, घर बना देबै, ई देबै ऊ देबै, मजा तक कुछ नहीं। जैसे कि अहाँ कहली है कि बाल बच्चा सबके निक से पढ़ाई नहीं भऽ रहल है। फिर हम कहे के चाहब अहाँ के कि सरकारी विद्यालय के व्यवस्था कयल गेल है पढ़ावे के लागि। सरकार सरकारी विद्यालय के व्यवस्था करल गेल है, तो वो विद्यालय में निक से पढ़ाई नहीं भेज नहीं होइ छै। अब गरीब आदमी छै, हम सब कतऽ पढ़े? सरकारिये में नहीं डालबै। आ वो जे शिक्षे नहीं बढ़िया दे है, पढ़ेबे नहीं करे, तो ई गरीब के बच्चा जेतै कतऽ? उमे वो तो आगा नहीं जे बड़ा सब नहीं जाई है कि केना पढ़ाई निक से केना नहीं छै? टीचर सब निमन से नहीं पढ़ाबै छै, शिक्षक सब निमन से नहीं पढ़ाबै छै कि विद्यालय में लड़का सब नहीं जाय छै? ठीके नहीं छै? जाइले सब जाय छै सर जी। बात भ जाए ओइ जे गेल, ओइ जे विद्यार्थी सबके भीतरी ढोक देला, अपने की भेल कुर्सी लगा के बैठ रहल। अब वो विद्यार्थी के कथी पेपर होते, अपने राजनीति के गप करऽ लगल, अपन घर के समस्या सब जे दुख दरिया बतिया लगल।
आप कखन तो हल्ला केले कोई बच्चा केनहो गेलै ओइसे कोई मतलब नहीं है। कोई रोड पर गेलै, कोई कतऽ गेलै, हाँ कतऽ गेलै, ओकरा डाँटि के ओकरा पढ़ौती से नहीं पढ़ाबि रहलै। से समस्या सब जो है दलित के बच्चा सुधरतै केना? अहाँ के हम रोके के चाहब, जैसे कि विद्यार्थी सब बाल बालिका सब विद्यालय जाइ छै, टीचर सब शिक्षक सब राजनीति के बात बतुआई छै विद्यालय में। हाँ जी सर, कि कौन प्रधानमंत्री बनलै, कौन मंत्री बनलै, आगे के दिन में कौन मंत्री बनतै, ओकर लऽ कऽ बहस रंग होइ छै। बहस होइ जकेल कौन बाल बालिका कते गेल, पढ़लक कि नहीं पढ़लक, ओकर कोई ध्यान नहीं, ओकर कोई रेख देख नहीं, कोनो ध्यान नहीं। वो किस्म के रंग वातावरण सरकारी स्कूल में पढ़ावे के वातावरण नहीं छै। सरकारी स्कूल में नीक से पढ़ाइए नहीं होइ छै। नहीं तो अखन तो कोनो विद्यार्थी के ओहि स्कूल के पूछियो, कोई 5 में तो ओकर शब्द पूछियो कथी कही ओहि विद्यार्थी। ल ठीक, ई जे समस्या कहली है, ई समस्या एलन के स्थानीय सरकार के था छै कि नहीं छै? से तो या प्रधानमंत्री सब जाने, वार्ड सदस्य जाने, हम सब तब कमाई छी खाई छी, बस अतने ही तक जाने छी। लेकिन एलन के जनप्रतिनिधि छै, तो पढ़ाई के समस्या छै, सरकारी विद्यालय में नीक से पढ़ाई नहीं होइ छै, नहीं भरल, तो ओकर देखरेख अनुगमन नहीं करे जाइ छै। स्थानीय सरकार सब नहीं करे जाइ छै। ल ठीक छै, ओकरा बाद में और एलन के समस्या की छै? एहि लेकर समस्या यह सब छै, टॉयलेट बाथरूम के दिक्कत छै, कते के जमीनो नहीं छै, ओकर तो व्यवस्था कैल जेतै। आ जकरा है ओकरा अब ककरो पैसा नहीं पुग रहल छै, मतलब नहीं बनब शौचालय न बनावे कारण जमीन के अभाव के कारण से शौचालय नहीं बना रहल छै। अब गरीब आदमी छै, दिल्ली पंजाब जाइ छै, 2-4 महीना कमाई छै, खा ले छै, बस कहै छै आइ बनाब, जमीनो नहीं छै, ने जमीन लिया सकै है, जमीन वो बनब सकै छै, पानी के कोनो साधन छै। तो तै लऽ कऽ ई जगह कनी सदस्य में बहुत पिछड़ल है, हर एक दृष्टिकोण से पछाड़ी पड़ल छै। ल ठीक छै, जैसे कि हम शुरू में कहलिए कि एलंग से बहुत दिन से नेता सब जीत के जा रहल अहाँ सब जीता के पठा रहल, तो अहाँ सब एते समस्या कहै छी, टॉयलेट के समस्या कहै छी, विद्यालय में नीक पढ़ाई नहीं होइ छै, तो ओकर लऽ कऽ समस्या समाधान करे के लागी पहल नहीं करै छै, काहे लागी अहाँ सब जिताबै छी से उ सब पहल नहीं करै छै? अब जितबे छियै लागी, अब अहाँ एलिए एहि बेर हम घर बना देब, ताहि लऽ कऽ हम दलित के ई व्यवस्था कऽ देब, ये चोटी हमरा देखू। अब देख दै छी, जाके जहाँ कुर्सी पर बैठली सब अहाँ बिसरि जाइ छी, भोट तो ले ली, अब तो ओकरा बाद में तो दुख पड़ो आ सुख हो, अब जनता अपन घर में रहो, 1000 बेर अहाँ के परिणाम करे जाइ छी, भोली कथी भोली, कौन अवस्था में छै, केना रहै छै, कथी खाइ छै, उ घुर के नहीं आओ, चेहरा देखावे नहीं आओ, जहाँ गेल तहाँ नहीं आओ, से अवस्था से एकदम ठीक छै। अहाँ से संवाद कैली, यही समस्या के सेरोफेर में रह के हम सब इलंग से और से भी हम संवाद करे के चाहब दूसरा कोई से। चाची नमस्ते। नमस्ते। नाम की भेल अपन? हमारे आकाशा दया भेल। जैसे कि चाचा बजलकै है, एलंग के सरकारी विद्यालय में नीक से पढ़ाई नहीं होइ छै, हम गरीब छियै, हमरा सबके पैसा के अभाव छै, वो कारण से हम सब बोर्डिंग में नहीं पढ़ाबै छियै, सरकारी स्कूल में पढ़ाबै छी, तो सरकारी स्कूल में नीक से पढ़ाइए नहीं होइ छै। हाँ वो सही है, बदली ठीक। टॉयलेट के समस्या कल के जमीन के समस्या के कारण से हम सब टॉयलेट नहीं बनाबै छियै, नेता सब विभिन्न किस्म के आश्वासन दै छै, हई कदम उ कदम जिता देब, तो लेकिन जीत के जाई है तो घूर के नहीं आबै छै, से गुनासो उ चाचा बजलकै है। अपने के नजर पे ई टोल के समस्या की छै चाची? बड़ समस्या है हमरा, सब चीज के ने खेत है, ने घरारी है, 4 गो बेटी है, बियाह करे ले किछो के अवस्था नहीं है, रह के ने खाई के रह के है, कोनो चीज दिन खाई कमाई छी तो रात ले झाँकै छी, सब चीज के समस्या हमरा है। एकोटा जैसे कि कहलिए 4 गो बिटिया छै, हाँ एकोटा बेटा नहीं है, 4 गो बेटी है, तो शादी करे के छै। हाँ दहेज मांगे होतै? हाँ दहेज मांगे, कते दहेज मांगे छै? दहेज मांगे है, गाड़ी 2 लाख वाला, नगद रुपया मांगे है, कुर्सी
पलंगरी मांगे है, सोन चानी मांगे है, तो हमरा नहीं पुंगे है, तो नहीं करने छी बेटी शादी करे ला। चारू के एको के नहीं कहले छियै न एकोटा के नहीं केने छी। 2 लाख नगद पैसा मांगे छै, मोटरसाइकिल मांगे छै, कुर्सी पलंगरी मांगे छै, उ देवे के लागी यहाँ के पैसा नहीं छै। नहीं छै एकोटा नहीं, तो ओहि दुआरे बियाह शादी रुकल है, बियाह करे ला नहीं सकै छियै। वही द्वारे शादी रुकल छै, शादी नहीं करे छियै दहेज के कारण से। हां दहेज खातिर करे छियै, त नहीं है कोनो अवस्था, त कथि ल क करू, थी बीती है बेन है एकोटा, त कथि ल क पैसे नहीं है, त हम कथि ल क करबे। तेने चारू बेटी रुकल है बिहार ला, समस्या से है हमरा। कमाई छी त खाई छी, न त भूखले रहै छी। भूखले रहै छी, तेन समस्या। कोन काम करै छी चाची अपने? कोनो काम नहीं है, घर दुआर ककरो साइट देली, ककरो जनबन में खटली, यह करली, कोनो धंधा नहीं केली। अब त घर उ रहल धंधा भेल त बैठले रहली, और घर में खर्चे ने कथी खेबै, त यह करै छी। कमेली त खेली, नहीं कमेली त भूखले टुआइत रहली, धिया पुता भूखले। जनबन में तो सब दिन तो काम नहीं न लागे होतै। हां नहीं लगे है, असार में अगहन में अधिक खानी लगे होतै। घर नहीं है, रह के ठाव नहीं है, कोनो चीज के व्यवस्था नहीं है। एहने पानी पड़ैत रहे है, त एहने रहै छी, एहने रहै छी, पानी पड़ैत रहे है। चाचा नमस्ते। नमस्ते। जैसे कि 2 जने, एक जने चाची बजल कही है, 4 गो बिटिया छै, दहेज बड़ मांगे छै, दहेज के वजह से 4 गो बिटिया के शादी रुकल छै, नहीं होइ छै। चाचा बजल कही है कि सरकारी स्कूल में पढ़ाइए नहीं होइ छै, जीत के जाइ ही त घूर के नहीं आबै छै, कोनो देख रेख नहीं गई छै। एलंग सदा समुदाय यहाँ के 40 घर जते छै, 150 घर जते पासवान समुदाय के घर छै। तो ये टोल के अहाँ के नजर में की समस्या है, की कहे के चाहे? हमरा सबके नजर में ई आबै है, पानी के साधन तो छै, पानी के भी नहीं साधन नहीं छै, खाने पानी के एक टॉयलेट के दै छै। एक बात कहे के चाहे के 40 घर सदस्य समुदाय छै, 40 घर में कय घर के अहाँ के टॉयलेट हेतै, शौचालय चलती है ला 1-2 घर के है मात्र है। हां आ 150 घर अहाँ के पासवान समुदाय है, तो वो 150 घर में कई जने के घर में शौचालय हेतै? शौचालय है 1-2 घर के मात्र होते, वो में अलग अलग भ गेले, तो ओइ में त ओकरा ओइ में नहीं है, ओइ में हां बाहरे बैठे है, तो तेकर बाद वो नहीं संचालन नहीं है। हाँ और रह गए कि तो ओकर साधन तो नहीं है, बाहर शौच करे बाहर जाय छै। पानी पड़े के समय में दिक्कत छै, कोनो ओकरा घर पर ने खर छै ने चदरा छै, कुछ कहीं नहीं छै, समस्या से छै। तेकर बाद अहाँ के बाल बच्चा के पढ़ाना लिखाना तो ओकर तो कोनो अथी संभवे नहीं है, देबो करे स्कूल में तो वहाँ भगाई आवे है। हाँ कथी कहूँ, बड़का समय है आदमी के, गरीब के घेरने। हाँ तो समय घेरने तो केना का समय उगारा है, जे प्रधान जीत कर जाए है ओकरा समय पर कैसे देख देबो, लेकिन समय ओकर टेर जाए है तो क्यों घुरो के ताकते, कोई न ताके है, जे ने कहते हैं गरीब आदमी मरले के मरले, दूसरे जात सब मुसर बार के देवे ने, मतलब अहाँ सब बड़ समस्या में छी, लेकिन अहाँ सब नेता सबके जिता दै छियै, लेकिन उन नेता सब अहाँ सबके कोनो किस्म के समस्या समाधान करे के लागी पहल नहीं करे छै, कान में तेल लग के सुत रहे छै। हाँ घूर के नहीं आवे है। तो एगो बात कहे के चाहब, टेलीविजन आयल छै, कैमरा में रिकॉर्ड होइ छै, ई टेलीविजन के मार्फत, ई वीडियो के मार्फत जे लंग के नेता से जीत के गेल छै, जहाँ सब समस्या कहै छी शौचालय के समस्या से हम सब शौच करे के लागी बाहर जाइ छियै जी, लेकिन अहाँ सब जब जिता के पठैले छी सब एसी वाला घर में सुतै छै, हाँ पक्की वाला घर में सुतै छै, हम सब गर्मी से मरै छी, पानी आबै छी त घर चुयै है, कभी काल वो कोना में सुतै, कभी काल वो कोना में सुतै। हाँ तो वो जे नेता सब के अहाँ सब जिता के पठैले छी, त ई वीडियो मार्फत नेता सब के की कहे के चाहत, कहू त स्पष्ट रूप से कहू त। अब नेता के हम की कहबे करबे, उ सुनवाई नहीं करते, हेते होते रहते, कोई सुनवाई नहीं।
कोई सुनवाई नहीं सोझे हेतै नहीं आयल है विकास में, नहीं आयल है अनार तक कोनो सामान तो हेबे करते ताले दुख काटैत रहू ताले ओकर समय पूरा भ जाए हुन्छ कहिले हुन्छ थाहा छैन हुन त हुन्छ तर कहिले हुन्छ थाहा छैन फेरि अर्को नेता आउँछ हुन्छ कहिले हुन्छ थाहा छैन यस्तै जीवन बितिरहेको छ बोली कति बोली भोलि कहिले आउने हो थाहा छैन बहुत समाचार हुन्छ म एकजना दिदीसँग पनि म संवाद गर्न चाहे। दिदी नमस्ते। नमस्ते। नाम की भेल अपन? रेणु कुमारी सादा। ए बियाह भ चुकल छै? बियाह भ चुकल छै? हाँ बियाह हो गया। नहीं जैसे कि एलन के चाचा चाची सब बजलकै बड़ समस्या छी हम सबके नेता सब एलन के जीत के जाइ छी कोनो किसिम के समस्या समाधान नहीं करे छै त अहाँ ई ठाउँ के समस्या के लक की कहे के चाहब की समस्या छै? समस्या यही है हम सबके नमस्कार करे छी। हमर घर भेल लक्ष्मीपुर 5 नंबर में गाँव पालिका बिशनपुरा। हम एहन नेते के लगे कहे ला चाहे छी हमरा सबके मतलब वोट लेके रहे है त कहे आबे हमरा और के नेता घरे त कहल वोट लेके रहल त कहल अहाँ के बोलू घर बना देब ई क देब ऊ क देब त से लोभी और डरा के हमरा सब वोट ल लिया नहीं अथी करली त मतलब कर चाप से धड़का के धमका के तक हमरा और के वोट ले ला दी करे। शुरू में अहाँ सबके विभिन्न किस्म के प्रलोभन देखावे छै घर बना देम टॉयलेट बना देम सड़क बना देम नाला बना देम हई क देम ऊ क देम पहले प्रलोभन देखावे छै। ऊ प्रलोभन से न मन लागे से धमकी भी दै छै। वोट देवे के लागि धमकी भी दै छै। गांव समाज के लोग सब कर चाप से वोट दियावे छै कर चाप क के वोट लै छै नहीं दै छी त झगड़ो लड़ाई सब तब तक उफाल उठा दे वोट के दिन में। अहाँ के वोट न देबै त विभिन्न किस्म के धमकी दै छै। हाँ पार्टी चलबे लगल दलित पे मतलब हम सब कमजोर छी हमरा सब के अथी जाइत सदा मुदाय जाइत छी तो हमरा सब के कमजोर अथी देख के कमजोर छी कह के हेपै छै धमकाबै छै मतलब सदा जाइत छी मतलब बहुत नीचा छियै गरीब छियै कुछो नहीं कर सकबे ए और लेके हमरा सब के कर में बहावे वोट दी पड़ते। वोट नहीं देबै त अहाँ के जमीन नहीं देबै जोते लागी काम उम नहीं देम वो किस्म के कर चाप दै छै अहाँ सब के धाक धमकी देखाबै छै। उ धाक धमकी देखा के वोट लै छै प्रलोभन भी देखाबै छै ई क देब ऊ क देब त हम सब द दै छी। लेकिन अहाँ सब दे दै छी वोट जीत जाइ छै जीत के लेकिन समस्या समाधान नहीं होइ छै। नहीं घुर के नहीं आवे घुर के नहीं आवे आ वोट भ जाय है त मतलब त हमरा सब से वोट ल ले है आ वोट भला के बाद में कोनो चीज ना दलित के नाम से आवे हम सब सदा जाइत के सदाई छी त मुसर बुझे छी ना दलित तो हम सब उ छे त जाइत त मतलब हम सब सदा भेलिए त दलित के नाम से कोनो चीज आवे मतलब वार्ड किस्म के सेवा सुविधा अथी आवे कोनो चीज मतलब जना वार्ड होए तैला तो जैसे कमर होए चाहे कोनो राशन होए चाहे कोनो हेल्प होए पैसा रुपया चाहे कोनो चीज के बहुते गरीब है मुसर में बहुत गरीब सब ककरो खाए के अवस्था नहीं है ककरो धोन पुतन लेद गेल है ककरो रहेला सर घर हु नहीं रहेला घर भी नहीं तक नहीं है। चलो मुसर के घर दिखा दे छी खोपड़ी सब है टोला में मतलब 10-20 मतलब 30-40 घर में सही बसल। हां तेन अवस्था के हमरा सब के जाय छी तो झुपड़ी कहै छी त वर्षा में त चुवई होतै ना चुवई है भीजे ओ समय में कते खाना पकाबै छी कते बाल बालिका सब के राखै छी कते सुतै छी पानी सब फेकै घर और चुवैत रहे तो रात भर नहीं सुतै छी पानी परे के समय में सब रात भर जगले रहै छी तेन अवस्था है मतलब सारा समुदाय के एगो बताओ दीदी जैसे कि हम सब के जनता आवास कार्यक्रम चलल छै कि जनता आवास कार्यक्रम
जनता आवास कार्यक्रम चलल छै की तो जनता आवास कार्यक्रम मार्फत अहाँ सबके घर नहीं बना देल छै तो हमरा सबके है सदा जाइत में मुसर समुदाय में मतलब 25-30 घर छिए तो 25-30 घर छिए तै में दलित सबके मतलब ककरो रहुला घर नहीं है एक एकटा के घर ही आबे वोट लेला तो कहते कि कोठा के दुहना के घर बना देब ई सदरा ध देब ई ध देब वोट दियो तो कर चाप समय वोट दै छै वोट नहीं दै छै तो हमें हल्ला गुल्ला करऽ लगे है से सब बहुते रंग के समस्या गांव घर में झगड़ो लड़ाई भ जाए उ बात हटाओ एगो हम पहले बात कहली है कि जनता आवास चलल छै की कार्यक्रम प्रदेश सरकार से तो उ कार्यक्रम मार्फत अहाँ सबके घर नहीं बनल छै एको घर नहीं आयल छै जनता आवास से आब कथी के सदा जाति सबके घर सब है मतलब देखबे तो मतलब एक अथी जना होबे ने एक चारी और जिका तेन किस्म के घर है ककरो निमनो है मतलब बहुते जकरा निमन तकरा नहीं दे सके है सर आ जकरा साफे अवस्था खराब तो ओकरो तो देते ना जकरा कनी खाय ले पुंगे है दूटा कमाए ओकरा नहीं देते दली देते जकर जे साफे गरीब है तो ओकरा देके चाहिए ना तो ओकरा कहते ई देबै उ देबै मतलब चदरा देब ई देब से और मतलब आइ के कहते आ ओकरो सब घूस खौका सब ओहो सब पाई दे उ दू एहि में लिखाई में पढ़ाई में लगते से और कह ओ गरीब रहे तो गरीबों से चूस ली मतलब गाँवे घर के आदमी सब कहल ओहि में 10टा चमचा होई तेना करी आ सोहो में मतलब ओहन नेता सबके ई वीडियो मार्फत की कहे के चाहब जे प्रलोभन दे के अहाँ सबसे वोट ले जाइ छै बोल घर बना देब धमकी देखा के वोट ले लै छै लेकिन कुछ नहीं काम करे छै तो ओहन नेता के वीडियो मार्फत ई वीडियो उनकर पास जतै प्रसारण हेतै तो की कहे के चाहब कहू त की कहेला चाहबे की कहबे एहन जूता एहन नेता सबके तो पीटे ला चाहे छै हम सब हमरा सबके मन होबे बुझै छियै तेहन मन होबे ओहन नेता के चप्पल उठा के हम सब पीटबे मतलब हम सब सदा मुदाय सब बुझलिए ना हमरा के तेन अवस्था है चलू देखा दे छी मुसर के घर सब मतलब रात में पानी पड़े छै बरसात होबे त चुए बाल बच्चा बियाह नहीं कर सके तेन हमरा के स्थिति में हमरा के जाइत में है दू बाल बच्चा के नहीं बियाह कर सके है घर दुआर नहीं बांध सके है नेता सब या वार्ड सर के तरफ से आदमी सब तो कहत बोल कोठा बना अथी बोल घर बना देब चदरा दिया देब ओहो नहीं खा पहले हमरा से ढोविए चूस लेत आ बाद में आबते आबते ओंढे रह जात ओहे सब ल लेत बुझलिए तेना होई रहल है हमरा के गांव में तो एगो और बात हम अहाँ से पूछे के चाहब जैसे कि हम सबके मध्य प्रदेश में दहेज प्रथा के चलन छै नेपाली समाज के चलन छै दहेज के लक आर्थिक विपन्न परिवार अपन बिटिया के शादी करे के उम्र हो जाय छै लेकिन दहेज के लक रुक जाय छै दहेज के लक शादी नहीं होय छै दहेज में मोटरसाइकिल मांगे लागे छै रुपया परिवार तो देते अब हमरो सबके जाते मोटरसाइकिल रुपया सोना आ गरीब दुखिया कत से देती जकरा घर में नहीं गार्जियन नहीं कमुआ से कत से देती से समस्या ई ठाव पर छै है गरीब घर में है ने मतलब सब गोरा के घर में एक रंग नहीं चले स्थिति ना सबके घर में तो सब रंग रही ना ककरो घर में दूटा कमुआ है तो कनी नीके से खाई नहीं कुछ कर सके मतलब खानो तो ठीक से खाई आ जकरा घर में नहीं कमुआ तो कत से खेती खानो का आफत होगी कुछो नहीं लगा नेता सरकार सब जरा इंडिया में राशन उसन दे है तेना कुछो नहीं लम कोनो अथी नहीं कोनो किस्म के सेवा सुविधा नहीं छै कुछो नहीं मात्र राज्य द्वारा कुछो नहीं राज्य भी कान में तेल धके सुत रहल छै जना इंडिया सब ने दे चाउर दाल कोनो किस्म के व्यवस्था सब से सब नहीं करे है हेतै फिर अब वही लेखा दूसरो दीदी से चाची से बातचीत करे के चाहब ए ठाउँ का और समस्या की छै बुझे के हमरा सब के सर मतलब दलित और में आवे है ना जना हम सब मुसर समुदाय से बजे छी जना दलित दुसार मुसर छिए कोनो चीज आवे कोनो पर अथी के कोनो चीज जना गरीब के लागी सविस्ता के लागी दीदी अहाँ के वीडियो प्रसारण हेतै राज्य तक भी पुगतै राज्य देखतै राज्य ल जतै त कुछ ना कुछ अहाँ सबके सेवा सुविधा देतै हम सब आशा करै चाहै छी एगो गप हमरा सबके सुन लो तब हम जी जी हमरा सबके हमरा और के नाम पर कोनो चीज आवे है ना कोनो चीज हमरा और के वार्ड अथी में 5 नंबर में कोनो चीज आवे है तो नहीं हमरा सबके कमर गरीब आर के लागी बटे बुढ़ सुर के लागी नहीं कमर नहीं कोनो चीज खाए पिए के नहीं कोनो चीज पैसा रुपया कोनो घर और के कोनो चीज नहीं दे हमरा सबके कोनो चीज नहीं अब वही दलित के नाम से मगर राखे मुगरा सब आन दूसरे मतलब बुझली आन बरन सब मुगरा उ सब राखी मतलब दलित के जाओ कोनो घर में हम पूछा दे छी कोनो दलित के नहीं दी मतलब आया कहे मत जेकर पहुंच है हां तकरार के नहीं दही हमरा और से गरीब दोसर आदमी गरीब हम सब गरीब नहीं छी हमरा सबके देबे नहीं करे आबे दलित के नाम से आ दलित के नहीं दै छी
तो हमें के नंग भेली हमरा हम सब छिए गरीब हम दलित के नाम से बिकाई छी हम हमरा और के दलित कहै छी ना मगर हमरा और के नाम बेच के धनिक धनिक खाई मतलब धनिक से मतलब दोसर जात के नाम नहीं लेब मतलब हरेक रंग के मतलब बहुते रंग के जात है लम तो मतलब मुसर दुसाद के नहीं दे दलित के कुछो नहीं दे चलू घर देखा दे छी दलित के नाम पर आबै छी लेकिन दलित के नाम को ल क दोसर जात खाई छै दोसर जात खाई दोसर जात ओकर सेवा सुविधा लै 10 कट्ठा 1 बीघा खेत 2 बीघा खेत वो आदमी कमरो दे से आदमी ल लेही वो 10,000 5,000 रुपया सुविधा अथी करे के लागी दे दलित के से ओहे आदमी खा जाई कोनो चीज मतलब दलित के मतलब हम सब दलित के मात्र वोट द दे छी सर मगर दलित के नाम से हमरा 1 रुपया नहीं जाने छी 1 रुपया नहीं कुछो नहीं एकटा फुटल कौड़ी नहीं हम सब जाने छी कुछो नहीं राज्य से अभी तक आ सब कुछो सेवा सुविधा कोनो नहीं नेता आ कोनो गांव घर के नेता चाहे कोनो बड़को नेता इतने चप्पल से मुंह फरे मगर कुछो नहीं भेटे हमरा सब हेते दीदी और विद दोसर सबसे हम संवाद करे के चाहब कुछो भेटबे नहीं करे हमरा हां बजली ओके लेल भी हम सब बहुत बहुत अहाँ के धन्यवाद कहे के चाहब कम से कम बजली जे समस्या सुनैली है ई समस्या टेलीविजन मार्फत प्रसारण हेतै देख के एलन के नेता सब के लाज लगतै त कुछ ना कुछ अहाँ सब के सेवा सुविधा मिलो आशा करी फिर दूसरा से हम संवाद करे के चाहब चाची नमस्ते नाम की छै अपन ओइ सुनने तो सर हमर नाम है देखिए पासवान जी जैसे कि एलन के दीदी चाची चाचा सब जे समस्या सुनल गई है ना समय संदर्भिक समस्या से यहाँ सब जे भोग रहल छी उ समस्या सब अहाँ सब सुनैली है एलन के समस्या ल क अहाँ के कहू अहाँ के नजर में एलन के की समस्या छै हमरा नजर में है समस्या प्रधान के तो जितबै छियै प्रधान आर तो मठ मंदिर बना देलकै है अब हमरा सबके कोनो चीज में नाम और लिखबै छियै तो हमरा सबके तो नाम नहीं अबै है नहीं काम दै है काम तो हमरा सबके अखन नहीं देलक है एकटा कॉलो तक नहीं देलक है आ वोट तो प्रधान के दै छियै कहै है वोटे नहीं दै है कॉलो त हाथ तक नहीं देलकै कॉलो त हाथ नहीं देलकै कॉलो नहीं देलकै पढ़ाई में पढ़लिए तो एगो कॉल देने है तो वह में से पानी पिए छियै आ कॉलो नहीं दे है हमरा नहीं कॉलो नहीं देने है हमरा परोर पढ़ाई के कॉल देने है तो वह में से पानी पिए छियै हमरा और के दिया कहे कॉल अथी वोटे नहीं दे है से कहे है हमे आर तो वोट दऽ आबै छियै आ तो हमरा सबके कहे वोटे नहीं दे है से कहे तो हमरा सब कैसे कहते देबै कॉल नहीं दे है नहीं दे है घुरा दे है हमर घर वाला तो बूढ़े है कमाई है जैसे कि दीदी भी बाजल कही है कि प्रलोभन दै छै हां प्रलोभन दै छै धाक धमकी भी देखाइ छै प्रलोभन से ना मानली तो धाक धमकी भी देखाबै छै वोट देबे लागी तो वोट दै छै लेकिन कोनो समस्या समाधान नहीं करै छै मतलब नहीं धाक धमकी हमरा सबके नहीं दैया जी नहीं दे है कि वोट तो दैला दो आबै छै खाली कॉल उल मांगे गेली तो नहीं देला कहला देबो आ नहीं दे है हमरा सबके नाम जस नहीं ले लेवल वोट नहीं देला से कहै है आ गांव के लोग अध्यक्ष रहल से हो प्रधान और प्रधानों के भड़का देला पर ई वोट नहीं देलकै है बोलो तो हमरा सबके नहीं दे है अहाँ से एगो हम बात हमरा करे के से समस्या है सुनो एलन के सदा समुदाय विशेष क के कोन काम करे छै कोन काम क घर परिवार चलाबै छै अहाँ अपन सबके त घर त नहीं है कथि खेत बाड़ी त नहीं हेतै तो कोन काम करे छी अहाँ सब हम सब जी हम सब तो जैसे अगहन में तो धान कटबे करे छियै अखाड़ में धान रोपबे करे छियै धान अगहन में कटबे करे छियै अखाड़ में रोपबे करे छियै गहूम अखाड़ में धान रोपे के काम मंसिर में धान काटे के काम हां ई बाहर दोसर कोनो काम ही नहीं छै हां गहूम कटबे केली हां खेसारी मसूरी काटबे केली लोके में कटली खोटली हाँ खेली अब जौन बन में कहल कोई प्याज कमाइला तो गेली प्याज कमाइला कोई कहल गोबर ठोक दिला तो गोबरो ठोक दे छियै तो 300-400 कोई रुपयो देलो गोबरो ठोक देली तो देला 5 किलो बैनो देला धान अब घर वाला तो है के बूढ़ है तैयो जाए है के बूढ़ में तो घास कटे है 3-4 दिन से तो वो में देला 1000 रुपया कोई देला 500 तो कमाई तो खाई है घर आ रही है 11 धूर ओहि में बेटा और कमेले तो घर बना देने छियै ऊपर से चादरा धऽ देने छियै मतलब अहाँ के और दूसरा से अवस्था हाली ठीक छै आ बड़ भारी समस्या अखनो है बेटा एगो चलि गेलै ससुरारि में घर जमाइए रहेला एगो बेटा है तो अपना
वो बेटा अपने घर वाली के कमा के खिबै है आई हो बेटा कमाई है तो अपने घर वाली के खिबै है आ एगो बेटी जुआन है तो अब एगो बेटी के बियाह कर दिलिए तो वो बेटी के बियाह में तो कर्जा वर्जा भ गेलै तब वो कर्जा पड़ले है वो कर्जा नहीं सधल के रुपया वाला सब मुदा मेमला धऽ देलकै 5-6 बरस भ गेलै तऽ मुदा मेमला धऽ देलकै ओ बुढ़वा बूढ़ है तऽ कतऽ से कमा के सधौतै बेटे ने सधैतै तऽ बेटा और तऽ नहीं सधबै है कहे हम नहीं जानै छियौ से कहे एगो बेटी और जुआन है तऽ वो बेटी है के जुआन बेटी पड़ल अब ही आउए ने डटे है कथी लऽ के बियाह करबै ही आउए ने काम करे अब कर्जा वाला के कतऽ से रुपया दिए अब कतऽ से वही बेटी के बियाह करी अब बेटी के कपड़ा लत्ता कतऽ से दिए अपने कपड़ा लत्ता एगो बिटिया के शादी करे के बाकी छै हां आ एगो बेटी के बियाह कर देलिए तऽ 5 लाख 6 लाख रुपया तऽ ओहो में लगलै तब वो कर्जा हेबे कर ले दहेजे के लक रोकले छी शादी हां तब अभी आउ ने डटे से बियाह करबे पैसे नहीं है बेटा पैसा बेसी मांगे छै दहेज हां मांगे है पैसा बेसी मांगे है एगो एक ठेमुन से आयल रहे तऽ कहियो मोटरसाइकिलो नहीं देबै एगो मोटरसाइकिलो नहीं देबै तऽ मोटरसाइकिल तऽ 2 लाख वाला देबे करबै तऽ ओइ में सोन चानी नहीं देबै तऽ की कहते 4 आना के 1 आना के नहीं देलकै बर के से कहते अब पलंगरी कुर्सी बर्तन भरा नहीं देबै तऽ कहते देखी कुछ नहीं देलकै केहन है को से कहते तब ओहि दुआरे पैसा नहीं है तब हिया ओहि ने रटे है बियाह करे ला कोनो हिम्मत नहीं होई है तेहन समस्या बड़ समस्या है सर अब देह में दुख होइए तऽ अब दुखो के दवाई करे ला नहीं सकै छी टांग दुखाइए हाथ दुखाइए देह झुनझुनाइए देह थरथराइए अब घर वाला एहने भ गेल तैयो गाछ कट जाइ अब नून तेल ओहि में करू कि कपड़ा लत्ता जोड़ू बड़ समस्या सर बड़ समस्या है हमरा तऽ आरो बड़ समस्या है चाची नमस्ते नमस्ते नाम की भेलै अपन एकलाश देवी साफी जी तो एलन के जते सब बाजल कही अहूँ सब सुनली है हमहूँ सुनली है बहुत किस्म के समस्या बदल गई है नेता सबके कुछ दीदी सब गाली भी दिल है एलन का ई ठाउँ को लक समस्या की छै अपने के नजर में की छै समस्या की कहे के चाहब समस्या की सर हमरा आर के अब दलित छियै सब दलित छियै दुसा छियै मुसर छियै सब किस्म के जाय छियै सब प्रधान अबै है अहू से अगाड़ी प्रधान छलै सब चीज छलै अपन जिता दै छै अपन अपन घर रहै है कोनो चीज होइ है तऽ अबै है नहीं होइ है तऽ नहीं अबै है बुझलिए अब हम जनता एक रहबै तब ने एक रहबै आ जनता नहीं रहबै एक तऽ आदमी के तऽ एक होती हैं तो आदमी के हमरा के समस्या तो 4टा बेटी हमरो है सर एकटा कमौआ है आ विदेशों में देखे छी केना अथी भ जाय है तो फंसे तो फंसले रह जाए हमहू के बिटिया के शादी करे के बाकी छै हाँ सर दहेजे के लका रुकल छी 2 बेटी के सर के लिए ग बियाह 2 बेटी के लिए खेत बेच के लिए मात्र रहेला घरारी है आ दहेज मांग है ज्यादा तो 2 लड़की आरो बियाह करब लड़की के शादी कैली खेत बेच के कई काठा खेत बेच लिए कई काठा 4 काठा खेत रे सर फाट भेल 4 काठा बेच के बियाह कर लेलिए बेच देलिए बियाह कर लेलिए शादी के लागी हाँ आ 2 बेटी कुमार है अभी भी कुमार है तो अब समस्या तो सर है तो समस्या तो कोई नहीं भी मेट सकती मेटती सर कोई नहीं मेटती दहेज प्रथा के अंत करे के पड़ले हाँ दहेज प्रथा अंत हो जती दहेज तो नहीं देवे के पड़ते हाँ दहेज प्रथा के अंत करे के पड़ते तो सब किस्म के सब अपना अपना किस्म के लोग अथी करे है तो सब हम जनता एक रहू ना जनता एक रहबे तब ने आदमी के अथी समस्या समाधान होता है आ जनता रहबे एक नहीं है तो समाधान कत से होता है कोई ठग के चल जाता हाँ कोई ये तो 10 रुपया ठके तो भने ठक दे ओकर ठकल के किने हमर त नहीं गेले से है त आदमी देना कैसे यहाँ के मतलब इलन के एकता में समस्या छै एकता नहीं छै सब एकता नहीं छे सर एकता न होले कारण से विभिन्न किस्म के प्रलोभन आके यहाँ के वोट के लेकर सब एसी वाला घर में सुते छे आ सब सर ओहू से 3 वर्ष वही से प्रधान के भेले जितना ओहू प्रधान के एने ओहू प्रधान के एने जे किस्म के प्रधान तै किस्म के बात ये ने चली कहाँ गरीब के कोई हेल्प कर दे है गरीब अभी गरीबे छिए धनिक के भ गेलै तो ओइ में हमरा यहाँ के ढिली सना होई है ने हम अहाँ एक ठिम रहियो न एक कतौ छिए बात एकटा रखियो ने तब केहन धनिक आ केहन अथी सबटा हमरा यहाँ पे है ने हम गरीब छी त धनिको हमरा पर है ने वहां सबके
अहाँ के कहे के मतलब कि अहाँ अपन समुदाय के एगो मैसेज देवे के चाहे छी हाँ। हम सब एकता होके रहू हाँ एकता होके रहब तो कोई भी नेता आए तो जे समस्या कहीं समाधान करेला तो नहीं करते तो ओकरा प्रतिवाद करू आंदोलन करू हाँ, करू। ओकरा कहू हाँ। कि अहाँ हमरा चुनाव के समय में वोट के समय में ई कहले रहे हाँ नहीं ई कहाँ करली। केली हाँ से सब एक हवे तब ने करबे कोई ओई डार पर कोई ओई डार पर ककरो देला दारू मास त ओई डार पर ककरो फना देला त ओई डार पर तेमे समाधान होते गरीब के दरी दे रहबी किने रहबी सर दरी दे रहबी आई हमरो चारटा बेटी काली हुनको चारटा बेटी काली ओकरो समस्या है तो सब गरीब मिल करबे तब ने समस्या दूर करबे आ कोई रहबे ओई डार पर कोई रहबे ओई डार तो समस्या दूर होता है दलित के दलिते रहबी गरीब के गरीबे रहबी आ कतनो धनिक में हो तो लाठी कपर फोड़ा फोड़ी सब धनी एक हुई कि नहीं हुई मास्टर में स्कूल में कला नहीं चढ़ाई तो स्कूल नहीं पढ़ाई तो हम वहाँ चलू ना सर के कहबे कला नहीं पढ़ाई चले हमार बाल बच्चा नहीं पढ़े तो हमरा यहाँ के ढील है कि नहीं तैमे बजते प्रधान तैमे बजते मेयर तो मेयरो के कह वाला छिए ने प्रधानों के कह वाला छिए ने तो बजबे नहीं है तो हम अहाँ हमरा डर होइए उ कहते हमरा डर होइए तो सब दिन रहू ना एक दाल भात खात रहू ना आ रहू। नमस्ते चाची नमस्ते अइजा दीदी बहन माता बहन से सबके नमस्कार करै छी हमर नाम भेल पुनीता कुमारी सदा घर कथी के लक्ष्मीपुर गांव पलका किशनपुर 5 नंबर वार्ड कथी कहे के ई कहला चाहे छी हम सब वोट दैला दलित छी नहीं सर अइजा वोट दैला कथी कहे के मांगला तो सब नेता प्रधान सब योगी अब अगर कहे छै दीदी बहनी नेता कॉल जोड़ के वोट ले देबे कॉल जोड़ के दीदी बहनी सब हमरा में वोट दे सर आब तो वोट तो सब में दै छिए सब में वोट जीतलै तो अही में देली वोट ने आ नहीं जीतली तो नहीं दोकरा में नहीं देलिए अगर जीतो ले लिया तब मारे ला लाठी लक अबे है घर पैस के बोलू तू बोलू कथी कहे के दारू मांस खाई छी हमरा सब दारू मांस नहीं खाई छी जे खाय वाला है से खाइते रहे है जे नहीं खाय वाला नहीं खाइते रहे आ तब वो याल घर पैस के बजे वाला जे भेल पुरुष तकरा फिर भी मारे ला यार कई लागी मारे छै कैला मारे छै बोलू कथी कहे के बोलू हमर कहल नहीं करे छै हमर जीत नहीं कहल करे छै तै लागी बोलू हमरा में वोट बोलू कथी ला नहीं देबही तै ला मारे वोट नहीं दै छी त मारै छै हां से अवस्था छै तै इस जैसे अवस्था है सर वोट देली तैयो बढ़िया नहीं वोट देली तैयो बढ़िया आज अखनी स्कूल में जाए बच्चा सब पढ़े ला दूसरो के खिचड़ी दे चले खाए वाला सामान छला तक रोक देने अखनी बच्चा सब के कथी लगा पढ़वे ला जी अखनी दलित समझ छी नहीं घर में कुछो केना के पढ़ेबे लिखेबे अखनी पैसा आयल छले अखनी आवे वाला छले विद्यार्थी सबके पैसा आती कपड़ा लत्ता किन के फेन हम एक बच्चा सबके कपड़ा लत्ता किन के पढ़वे ला पठेतिए आ से तक खा लेलके मतलब विद्यालय में यहाँ सबके बच्चा सबके नाश्ता खाजा के भी निक व्यवस्था नहीं छै नहीं छै सर पैसा आबै छै लेकिन ओकर व्यवस्थित नहीं बनाबै छै नहीं बनाबे पूर्ण रूप से नहीं बांटै छै नहीं बांटे बहुत तरह अखनी सरकार धिया पुता के पैसा दै सो तक अखनी 1 साल से छात्रवृत्ति दै छै हां सो तक ने दै छै जे मुगारा छै से खा ले है कथि लेवल भत्ता दे बोल देबी बोल तो अहाँ सब उके उ समस्या के ल क जे सरकार वाला निकाय छै उ प्रिंसिपल के नहीं कहै छियै कि हमरा सबके बचवा सबके लागी अते छात्रवृत्ति आबै छै अते भाता आबै छै तो हम सबके काई लागी नहीं दै छै कहे नहीं जाइ छै सब कहे बोलू एले नै छ तो बोल कत से दियो से बात ने कहै छियै त कहे उ एले न हो तो बोल कत से दियो आ सबटा मिलल छै त कना के हम ओकरा त मारे वाला नहीं छै से मारबे ओन त जोर कर आदमी नहीं छै से हम पिटबे त अहाँ के की लागे छै अहाँ सबके न देबे के कारण की छै नहीं के दौड़ के करबे बच्चा सब एक गोली खेलाए है कोई टाइल बुली खेलाए घर में बैसल है ठीक है ला हेतै ला ल अहूँ सबके बहुत बहुत धन्यवाद अहाँ सबके अपन समस्या सुनैली यहाँका दलित बालबालिकाले सरकारी विद्यालयमा गुणस्तरीय शिक्षा पाएका छैनन् आफ्नै घरमा शौचालयको अभाव छ र कतिपय परिवारले आफ्नै जमिन नभएकै कारण शौचालय बनाउन नसकेको दुखेसो गरेका छन् अधिकांश परिवार सरकारी ऐलानी जमिनमा बस्न बाध्य छन् आफ्नै घर जग्गा छैन रोजगारीको अभावले दैनिक गर्जो टार्नै मुस्किल परेका यी परिवारहरूलाई छोरीको विवाहमा दाइजोको अत्यधिक मागले झन् ठूलो मानसिक र आर्थिक दबावमा पारिरहेको छ
खानेपानीको पहुँच छैन, धेरैका घरमा अझै पनि फुसको छानो छ जसले वर्षा र हुरीमा त्रासपूर्ण जीवन बिताउन बाध्य बनाइदिन्छ। यद्यपि सरकारको जनता आवास कार्यक्रम चलिरहेको छ। यहाँका मधेसी दलित समुदायको आँगनमा त्यो प्रभावकारी रूपमा आइपुगेको भने छैन। उनीहरूले राज्यबाट दलितको नाममा कुनै ठोस कार्यक्रम नपाएको गुनासो गरिरहेका छन्। नेताहरू आश्वासन लिएर भोट माग्न आउँछन्, तर पछि काम नगरी बेपत्ता हुने आरोप पनि उनीहरूको छ। यहाँका कतिपय महिलाहरूको बुझाइमा आफ्ना पीडा र अधिकारका लागि दलित समुदाय आफै एक हुन जरुरी छ। विष्णुपुरका मधेसी दलित समुदाय अझै शिक्षा, आवास, जमिन र रोजगारीबाट वञ्चित छन्। पुस्तौंदेखिको श्रमले न त सम्मान दिलायो न त अवसर। यी समस्या समाधान गर्न संघीय, प्रदेश र स्थानीय सरकारले नीति, कार्यक्रम र बजेट मार्फत गम्भीर पहल गर्न जरुरी छ। यही आवाज उठाउन आवाज महाअभियान सुरु गरिएको हो। अब आश्वासन होइन, व्यवहारमा देखिने काम चाहिएको छ।